टॉप 5 रूबिक्स क्यूब के स्पीडेस्ट मूव्स अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ। बस आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है। बहुत ही स्पीड ये फिरते हैं, मैंने भी बहुत प्रैक्टिस की है इसके लिए। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि वो मूव्स है क्या, तो वीडियो एंड तक देखना ज़रूर। तो देखिए पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, ये शायद ही आपको ये पता होगा। देखिए बस इतना आपको रिपीट करना है। और ये इतना फास्ट फिरता है, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। देखिए नहीं आ रहा, तो चलिए मैं आपको टॉप 2 दिखा देता हूँ। देखिए बस आपको ऐसे पकड़ना है, जो ये 2 उंगलियां हैं बीच में ऐसे पकड़कर, ये जो लेयर है इसको ऐसे, बस इतना आपको रिपीट करना है। सिर्फ 4 मूव्स मैं आपको दिखा रहा हूँ पूरी वीडियो में। तो देखिए ये भी बहुत ही स्पीड ये फिरता है। तो चलिए मैं आपको टॉप 3 दिखा देता हूँ। देखिए ये भी शायद आपको पता होगा, लेकिन ये मेरा सबसे फेवरेट है। देखिए ये थोड़ी ज़्यादा मूव्स लेगा, लेकिन ये बहुत ही स्पीड है। आप एक बार ट्राई कर देखिए। तो देखिए ये स्पीड में मैं आपको दिखाता हूँ कि लगता कैसा है। इसको बहुत सारे लोग डांसिंग मूव्स भी कहते हैं। तो चलिए मैं आपको नेक्स्ट दिखा देता हूँ। इसमें जो है बहुत सारे लोग गलती करते हैं, उनको करना नहीं आता। देखिए इसमें मिडिल फिंगर की ज़रूरत होती है और ये मिडिल लेयर की भी ज़रूरत होती है। तो आपको क्यूब को होल्ड ऐसे करना है। देखिए ऐसे आप क्यूब को होल्ड करेंगे। आप ऐसे या नहीं पकड़ेंगे, ऐसे ही पकड़कर आप ये जो मिडिल लेयर है इसको ऐसे ऊपर लेंगे, और ये जो लेफ़्ट वाली फिंगर है इसको हम ऐसे लेफ़्ट में लेंगे। बस इतना ही आपको रिपीट करना है, सिर्फ 2 मूव्स में। देखिए पहले में आपको मिडिल फिंगर की बहुत तकलीफ़ होगी, लेकिन बाद में इसकी आदत हो जाएगी। तो देखिए स्पीड में कैसा लगता है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलिए 5वां और आखिरी मूव मैं आपको दिखा देता हूँ। वैसे तो ये एक पैटर्न के मूव्स है, लेकिन ये इतना स्पीड मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत ही स्पीड ये फिरते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले आपको क्यूब को ऐसे होल्ड करना है। देखिए आप वीडियो में देख सकते हैं, ऐसे होल्ड करके इन 4 उंगलियों का हम इस्तेमाल करेंगे। देखिए पहले आप इस मिडिल को ऐसे ऊपर, और फिर इससे, और फिर इससे, और फिर इससे। देखिए इतने ही है वो मूव्स। देखिए हमारा पैटर्न भी कितना अच्छा लग रहा है, और इसको सॉल्व करने के लिए आप फिर से वही रिपीट करेंगे। देखिए ये 2 बार में सॉल्व होगा, और देखिए ये कितना स्पीड फिरते हैं।